हार्ट साउंड। स्टेथोस्कोप को इस्तेमाल करते हुए हार्ट की आवाज़ को सुना जा सकता है। दो तरह की आवाज़ें जिनके दरमियान छोटा सा वक्फा होता है वो आराम से या आसानी से पहचाना जा सकता है। इन दो हार्ट आवाज़ को लब और डप के नाम से जाना जाता है। कभी कभार हार्ट की तीसरी और चौथी आवाज़ भी सुनी जाती है, मगर आमतौर पर एक सेहतमंद इंसान में सिर्फ दो ही आवाज़ें महसूस की जा सकती हैं। ये जो लब डप की आवाज़ें दिल के वाल्व के बंद होने की वजह से होती हैं। इसकी बुनियादी वजह खून के बहाव में एक्सीलरेशन का बदलना है, जो हार्ट वाल्व में वाइब्रेशन पैदा करता है।